हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गोगली। क्या आपको पता है कि उंगलियां कड़काने से ये आवाजें क्यों निकलती है? और क्या आपको पता है कि हमारा दिमाग सोते वक्त सिकुड़ जाता है? ऐसे ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। फैक्ट नंबर 1, प्रेगनेंसी के दौरान बाल और नाखून तेजी से बढ़ते हैं। रीजन ये है कि ये हार्मोन्स में तब्दीलियों और खून के गर्दिश में इजाफा और मेटाबॉलिज्म के न्यूट्रिएंट्स के सप्लाई के वजह से ये होता है। फैक्ट नंबर 2, प्लेन में उड़ने के दौरान आप अपना 30% जायका खो देते हैं। मेरा मतलब ये है कि जब कोई प्लेन में उड़ रहा होता है तो उसका टेस्ट 30% कम हो जाता है। इस वजह से लोगों को प्लेन का खाना टेस्टी नहीं लगता। फैक्ट नंबर 3, पानी के बहने का आवाज उसके टेम्परेचर के मुताबिक अलग अलग होता है। मतलब कि अगर पानी गर्म होगा तो उसके गिलास में गिरने का आवाज अलग होगा, और अगर पानी ठंडा होगा तो उसके गिरने का आवाज गर्म पानी के गिरने से अलग होगा। इट्स बिकॉज द हीट चेंज द थिकनेस और विस्कोसिटी ऑफ द वाटर। फैक्ट नंबर 4, लिवर ही सिर्फ एक ऐसा ऑर्गन है जो कि दोबारा रीग्रो हो सकता है। ये जाना जाता है कि अगर जिगर का 51% से कम हिस्सा काटा जाए तो वो अपने आप को दोबारा फुल साइज में बना लेगा। फैक्ट नंबर 5, अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करने में सिर्फ 2 सेकंड्स लगेंगे, तो कर दो ना यार। आपके उंगलियां कड़काने का आवाज उनसे गैस निकलने का आवाज है। जब आपके जोड़ों में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है तो जब आप उस पर ऐसे करते हो तो आपके उंगलियों से कराके निकलती है। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि ऐसा करना सही नहीं है, इससे आपको ये बीमारी हो सकती है। फैक्ट नंबर 6, क्या आपको पता है कि अमेरिका का झंडा एक हाई स्कूल के स्टूडेंट ने डिजाइन किया है? ये स्कूल में एक हिस्ट्री का प्रोजेक्ट था जिसमें उसने 1958 में B- ग्रेड हासिल किया था, क्योंकि उसके डिजाइन में 50 स्टार्स थे। हालांकि उस वक्त अलास्का और हवाई उस वक्त अमेरिका के रियासत नहीं थे। ये 50 स्टार्स का मतलब है कि अमेरिका में 50 रियासत है। उसके बाद जब अमेरिका के प्रेसिडेंट ने उसका डिजाइन देखा तो उसे अप्रूव कर दिया, तो उसके टीचर ने B- ग्रेड को बदल के A ग्रेड कर दिया। फैक्ट नंबर 7, जब यूरोप में पहली बार टमाटर आए थे तो वो लोग टमाटर को खाने से डरते थे कि पता नहीं ऐसा लाल रंग का चीज है, कहीं खाने से हमें कुछ हो ना जाए। फैक्ट नंबर 8, ईफिल टावर गर्मी में 6 इंच से ज्यादा लंबा हो जाता है, क्योंकि हाई टेम्परेचर लोहे को पिघलाता है और गर्मियों में ये लंबा हो जाता है तकरीबन 6 इंच तक। फैक्ट नंबर 9, शहद की मक्खी माउंट एवरेस्ट से ऊंची उड़ सकती है। अकॉर्डिंग टू नेशनल जियोग्राफिक्स, शहद की मक्खी 29,525 फीट तक उड़ सकती है, और ये माउंट एवरेस्ट जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ है, ये उनसे भी ज्यादा है। फैक्ट नंबर 10, जब हम सोते हैं तो हमारा दिमाग सिकुड़ जाता है। 2003 में इस यूनिवर्सिटी में सोने पर एक रिसर्च किया गया कि जब हम सोते हैं तो हमारे दिमाग के साथ क्या क्या होता है। तो इस स्टडी में ये पता चला कि जब हम सोते हैं तो हमारा दिमाग सिकुड़ जाता है, जिसमें ये डॉक्टर्स शामिल थे। इस डॉक्टर्स ने ये ढूंढा कि जब हम सोते हैं तो हमारा दिमाग 18% तक श्रिंक हो जाता है। कौन सा फैक्ट आप लोगों को पसंद आया कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलते हैं दूसरी वीडियो में। गुड बाय।